बाहर चले जाओ, आपने फाउल खेला है, आपने चेयर को खींचा है, आप बाहर चले जाओ। आप 3 बच्चे हैं और तीनों ही सेकेंड ईयर के हैं। अब मुकाबला जो है वो सेकेंड ईयर के दरमियान ही रह गया है। अभी देखते हैं। सारा तो पहले निकला से एंड पे चल रहा है। B5 भी जो है सुपर सेक्शन के B1 हमजा ने जीत लिया। बेटा नीचे जाके आप लोग सेलिब्रेट करें और लेस का एक पैकेट जो है वो हमजा के लिए बतौर इनाम इसको दिया जाता है। इस बच्चे के लिए भरपूर क्लैपिंग होनी चाहिए। हार के भी जो दाद देता है वही